अब मैं क्या बताऊं, ये बारिश तो रुकने का नाम ही नहीं ले रही है। अब मैं क्या कर सकता हूँ, इतनी बारिश में कहाँ जाऊंगा। तुम रुको, बारिश रुकते ही मैं कोई काम ढूंढता हूँ। तब तक देखो, घर में अगर चावल हो तो उसे चावल उबाल कर उसका पानी पिला दो। मैं 3-4 बार सारे डिब्बे खोलकर देख चुकी हूँ, पर किसी में कुछ नहीं है। टूनी भी कई बार खाना मांग चुकी है, पर मैं यही कह के टाल देती हूँ कि अभी देती हूँ। लेकिन कब तक? हमारी बच्ची भूख से तड़प रही है। जाके बंटी कबूतर के घर देखो, हो सकता है कुछ मिल जाए। मुझे बच्चों की ये दशा नहीं देखी जाती। अच्छा ठीक है, तुम कहती हो तो मैं जाता हूँ, पर मुझे नहीं लगता कि बंटी कबूतर हमारी कोई मदद करेगा। कालू कौवा जब घर से बाहर निकलता है तो वो बाहर का दृश्य देखकर हैरान रह जाता है और कहता है, अरे सुनती हो, जल्दी से घर से बाहर आ जाओ, वरना हम लोगों की समाधि बन जाएगी यहीं पे। रानू अपनी बेटी टूनी को लेके बाहर निकलती है और कहती है, अरे ये क्या, पानी तो हमारे घर के अंदर ही घुसने वाला है। अब हम अपने बच्ची को लेके कहाँ जाएंगे? तभी उनकी बेटी टूनी रोने लगती है और कहती है, मम्मा मम्मा मुझे बचा लो, वरना मैं इस बारिश में बह जाऊंगी। मैं मर जाऊंगी, मम्मा मुझे बचा लो। नहीं मेरी बच्ची, तुम्हें कुछ नहीं होगा। अभी हम किसी सुरक्षित स्थान पर पहुंच जाएंगे। वो तीनों एक पेड़ पे जाके बैठते हैं। तभी रानू बहुत जोर से चीखती है, नहीं टुनटुनी, उठो ना बेटी, तुम सांस क्यों नहीं ले रही हो? अरे रानो देखो, वो सो गई होगी, क्योंकि उसने सुबह से कुछ नहीं खाया था। नहीं, हमारी बेटी हमारे बीच नहीं रही, क्योंकि उसकी सांसें भी नहीं चल रही हैं। जो होना था हो गया, अब होने को कोई टाल तो नहीं सकता ना। हमें अपनी जान बचानी होगी। चलो यहाँ से रानो। दोनों उड़ के जाते हैं और उन्हें एक घोंसला मिल जाता है। दोनों उसी पे बैठ जाते हैं जिस घोंसले में वे आके बैठे थे। उस घोंसले के सामने एक पेड़ था, उस पे 2 छोटे बच्चे बैठे थे और रो रहे थे। अंकल आंटी, हम अनाथ हो गए, हमारे माँ बाप इस बाढ़ में बह गए।